कफ वाली खांसी हो जाएगी पल भर में गायब। अपनाएं ये घरेलू उपाय। बदलते मौसम और गलत खान पान के कारण खांसी, जुकाम और कफ होना आम बात है। इससे बेचैनी भी होने लगती है। साथ ही अगर बलगम वाली खांसी का ठीक समय पर इलाज न किया जाए तो और भी कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आज हम बलगम वाली खांसी से राहत पाने के लिए एक असरदार घरेलू नुस्खा लेकर आए हैं, जिसके इस्तेमाल से आप इस परेशानी से निजात पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं इस उपाय के बारे में। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सिर्फ 2 सामग्रियों की आवश्यकता होगी, जैसे 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच प्याज का रस। आइए जानते हैं इसके इस्तेमाल करने का तरीका। एक कटोरी में प्याज का रस और शहद को अच्छी तरह से मिला लें और 1 चम्मच सेवन करें। इस मिश्रण का दिन में 3 से 4 बार सेवन करने से कफ से राहत मिलती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी बलगम वाली खांसी हो तो इस नुस्खे का अवश्य इस्तेमाल करें, आपको राहत जरूर मिलेगा। तो ये तो फ्रेंड्स, कफ वाली खांसी पल भर में हो जाएगी गायब। अपनाएं ये घरेलू उपाय।